दोस्तों अपने रोहित देसवाल भाई अपने एनाकोंडा बामन 10 से स्टंट कर रहे थे, तो स्टंट करते समय एनाकोंडा का अगला एक्सल टूट जाता है। और जब रोहित देसवाल को पता चला कि अगला एक्सल टूट गया है, तभी उन्होंने अपने आप को भाग्यशाली माना और तुरंत ही उस ट्रैक्टर को लेकर एजेंसी में पटक दिए। दोस्तों हुआ क्या है, चलिए हम रोहित देसवाल के ही मुँह से सुना देते हैं। लेकिन वो सुनने से पहले दोस्तों, अगर जो भी इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करेगा, उसके माँ की उम्र 100 साल हो जाएगी। तो दोस्तों अपने माँ के लंबी उम्र के लिए वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना। लाइक और सब्सक्राइब करने में आपका कुछ भी नहीं जाएगा। तो दोस्तों ये रहा वीडियो। नाम भाई सर्वा है ना, तो भाई कल जो अपना 52 जो है एनाकोंडा उसको छोड़ा था एजेंसी में, और उसका जो स्टंट करते टाइम एक्सल जो है मुड़ गया हुआ।